हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ 6 डेज़ के लिए 6 लंच बॉक्स रेसिपीज़ शेयर कर रही हूँ, जो कि मौसम की सब्जियाँ, जो सीजनेबल वेजिटेबल हैं, उनसे मैंने बनाई हैं। और बहुत ही अच्छी सब्जियाँ हैं, हेल्दी सब्जियाँ हैं और ड्राई सब्जियाँ हैं, जो कि आप लंच बॉक्स में आसानी से कैरी कर सकते हैं। और क्विक रेसिपीज़ हैं, झटपट बन के तैयार होने वाली हैं। तो चलिए इनको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम कुंदरू की सब्ज़ी बनाएंगे। और ये कुंदरू आजकल बहुत मार्केट में अवेलेबल हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी सब्ज़ी होती है, इसे आप ज़रूर ट्राई करें। तो सबसे पहले कढ़ाई में मैंने लिया है 1 बड़ा चम्मच ऑयल और उसमें मैंने आधा चम्मच मस्टर्ड सीड्स यानी कि सरसों दाना ऐड किया है। उसके बाद हमने आधा चम्मच जीरा ऐड किया है। दोनों चीज़ ब्राउन हो गई हैं। अब इसमें मैंने 1 लाल मिर्च ऐड की है, सूखी लाल मिर्च है ये। 6-7 कलियाँ मैंने लहसुन की बारीक चॉप करके ऐड की हैं। लहसुन को ब्राउन होने देते हैं। इसके बाद हम ये कुंदरू ऐड कर देंगे। ये कुंदरू मैंने एक कुंदरू से 4 पार्ट कर लिए हैं, इसके लंबे लंबे स्लाइस में कट किए हैं। और इसको थोड़ी देर चलाते हुए इस तरह से फ्राई करना है। तो ये फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें हम थोड़े से मसाले ऐड करेंगे। 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर 1 छोटी चम्मच, और उसके बाद नमक आधा छोटा चम्मच। आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर सकते हैं इसमें। और उसके बाद मसालों के साथ इसे थोड़ा सा भून के फ्राई करेंगे, जिससे मसाले भी हमारे इवनली कुक हो जाएं, कच्चे ना रहें। तो इसको मैंने चलाते हुए 2 से 3 मिनट के लिए पका लिया है। अब इसे मैं कवर करके पकाऊंगी, जिससे ये जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो 2 से 3 मिनट के लिए हम इसे कवर करके पकाएंगे, लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो ये देखिए हमारे कुंदरू जो हैं सॉफ्ट हो चुके हैं। 2 से 3 मिनट के लिए आप इसे कवर करके पका लें तो ये सॉफ्ट हो जाएंगे, बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। अब हम इसे ओपन करके खुले में इस तरह से पकाएंगे, फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम हाई करके, जिससे ये थोड़े से क्रंची से क्रिस्पी से बन जाए। तो ये मैंने देखिए हाई फ्लेम पे 2 से 3 मिनट के लिए फ्राई कर लिए हैं और हमारी कुंदरू की सब्ज़ी बनके रेडी है। ये बहुत ही टेस्टी लगती है। आप लंच बॉक्स में ले जाएं, पराठे के साथ, रोटी के साथ बहुत अच्छी लगेगी। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए दूसरी सब्ज़ी है हमारी भिंडी फ्राई। भिंडी फ्राई को भी आप आराम से लंच बॉक्स में कैरी कर सकते हैं, ड्राई सब्ज़ी है। सबसे पहले हम कढ़ाई में ऑयल लेते हैं, 1 बड़ा चम्मच सरसों का ऑयल लिया है यहाँ पे। तो इसे अच्छी तरह से गर्म करेंगे पहले, और उसके बाद इसमें आधा चम्मच जीरा और 1/4 टीस्पून हींग, यानी कि 1 चुटकी हींग भी आप ले सकते हैं। जीरा हमारा चटकने लगा है, ब्राउन हो गया है। अब इसमें हम स्लाइस किए हुए 2 मीडियम साइज़ के प्याज ऐड करेंगे। प्याज को फ्राई कर लेंगे। प्याज को लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो ये प्याज हमारे फ्राई हो चुके हैं, लाइट ब्राउन हो गए हैं। अब इसमें हम हल्दी पाउडर ऐड करेंगे 1/4 टीस्पून, 1 छोटी चौथाई चम्मच। मिक्स करेंगे, थोड़ी देर चला के इसे पका लेंगे। और उसके बाद भिंडी ऐड करेंगे, जिससे हमारी भिंडी में अच्छा सा कलर आ जाएगा। भिंडी को इसी तरह से चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेना है। तो भिंडी को मैंने मीडियम फ्लेम पे 2 से 3 मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। अब इसमें हम 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, 1 छोटी चम्मच धनिया पाउडर, नमक टेस्ट के हिसाब से आधा छोटी चम्मच नमक ऐड किया मैंने यहाँ पे। और आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर सकते हैं। मसालों के साथ भी इसे थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे, भूनेंगे, जिससे हमारे मसाले भी अच्छे से कुक हो जाएंगे। तो बस हमारे मसाले अच्छी तरह से कुक हो चुके हैं। तो भिंडी हमारी बिल्कुल बनके रेडी हो गई है। मैंने इसे मीडियम फ्लेम पे 2 से 3 मिनट के लिए पका लिया था। अब इसमें गरम मसाला पाउडर आधा छोटी चम्मच और थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कटा हुआ ऐड करेंगे और 2 मिनट के लिए कवर करके रखेंगे और उसके बाद डिश आउट करेंगे। तो ये हमारी दूसरी लंच बॉक्स रेसिपी बनके रेडी है, भिंडी फ्राई। ये देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छी बनती है। आप इसे रोटी और पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। तो ये हमारी भिंडी फ्राई बनके रेडी है। आप इसे लंच बॉक्स में आसानी से कैरी कर सकते हैं। तीसरी रेसिपी हमारी है आलू और शिमला मिर्च की ड्राई सब्ज़ी। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले कढ़ाई में हमने 1 छोटा चम्मच ऑयल गरम कर लिया है। उसमें ऐड किया है 1 छोटा चम्मच जीरा,
जीरा हमारा ब्राउन हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई प्याज। एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज है, इसे हम लाइट ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। तो लाइट ब्राउन हो चुका है प्याज। इसमें मैंने एक मीडियम साइज़ का टमाटर रफली चॉप करके ऐड कर दिया है। अब इसमें हम आलू ऐड करेंगे। 2 मीडियम साइज़ के आलू को मैंने पतले पतले स्लाइस में कट कर लिया है। छोटे मीडियम साइज़ में आप अपने हिसाब से अपने अकॉर्डिंग आलू को काट सकते हैं। आलू को भी मिक्स करके कुछ सेकंड्स के लिए सौटे करेंगे। उसके बाद इसमें हल्दी पाउडर 1/4 टीस्पून, 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर 1 टीस्पून और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। मिक्स करेंगे और मसालों के साथ इसे 1 से 2 मिनट के लिए इस तरह से भून लेंगे। इससे मसाले हमारे इवनली कुक हो जाएंगे, टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएंगे। अब इसे कवर करके हम थोड़ी देर के लिए पकाएंगे, यानी कि 1 मिनट के लिए आप इसे पकाएं। तो 2 मिनट बाद आलू चेक कर लेंगे। आलू हमारे थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं और अब इसमें हम कटी हुई शिमला मिर्च ऐड करेंगे। यहाँ पे एक बड़ी साइज़ की शिमला मिर्च मैंने काट के ऐड कर ली है और अब इसे मिक्स करेंगे और इसे भी कवर करके 2 मिनट के लिए पका लेंगे, जिससे हमारी शिमला मिर्च है थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। आलू हमारे ऑलमोस्ट सॉफ्ट हो तो 2 मिनट बाद हमारे शिमला मिर्च भी सॉफ्ट हो चुके हैं। ये देखिए हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी है। अब इसमें हम अमचूर पाउडर ऐड करेंगे 1 छोटी चम्मच, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और गरम मसाला पाउडर 1 छोटी चम्मच, थोड़ा सा इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया मिक्स करेंगे और इसे कवर करके 1 से 2 मिनट के लिए रख देंगे और उसके बाद इसे डिश आउट कर लेंगे। तो ये हमारी आलू शिमला मिर्च की सब्जी हमारी रेडी है। करेला फ्राई, तो करेला को हमने इस तरह से स्लाइस में कट कर लिया है, लंच बॉक्स में ले जा सकते हैं। और उसके बाद हमने इसमें 1 से 2 चम्मच नमक ऐड किया है और इस तरह से इसको रब करते हुए अच्छी तरह से लगा दिया है और इसे आधे घंटे के लिए छोड़ देंगे इसी तरह से। और उसके बाद वॉश करके अच्छी तरह से इसको स्क्वीज़ कर लेंगे। तो अब इसको हम फ्राई करेंगे। तो मैंने अच्छी तरह से निचोड़ लिए हैं, सारा पानी निकाल दिया इसके अंदर से। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। हम इसमें करेले को फ्राई करेंगे, करेले को डीप फ्राई करना है। तो सारे करेले एक साथ डाल दूंगी मैं यहाँ पे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लूँगी। अच्छा क्रिस्पी होने तक इसको फ्राई कर लेना है। तो ये हमारे करेले फ्राई हो चुके हैं, बिल्कुल क्रिस्पी से हमें इसे फ्राई करना है। तो अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। तो अब हम इसकी सब्ज़ी बनाएंगे। सब्ज़ी बनाने के लिए ऑयल मैंने इसमें से निकाल दिया है। 1 बड़ा चम्मच ऑयल रखा है। 1 छोटी चम्मच हमने इसमें सौंफ ऐड कर दिया है। 1/4 टीस्पून मेथी दाना, 1 छोटी चौथाई चम्मच मेथी दाना, छोटी चौथाई चम्मच कलौंजी और आधा छोटी चम्मच मस्टर्ड सीड्स यानी सरसों दाना। तो ये ऐड कर लिया है। इसके बाद मैंने 1/4 टीस्पून हींग ऐड करी है इसमें और अब इसे मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा जीरा, आधा छोटी चम्मच जीरा ऐड कर लिया है और उसके बाद हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। सारे जो हमने सूखे मसाले डाले थे अच्छी तरह से ब्राउन हो गए थे और उसके बाद हमने प्याज ऐड कर लिया है। प्याज को भी हमें ब्राउन कर लेना है। प्याज हमारा ब्राउन हो गया है। इसके बाद हमने इसमें 2 मीडियम साइज़ के टमाटर बारीक चॉप करके ऐड कर लिए हैं। अब साथ में मसाले ऐड करेंगे इसमें 1 छोटी चम्मच धनिया पाउडर, 1 छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1/4 टीस्पून यानी कि 1 छोटी चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। मिक्स करेंगे सारी चीज़ों को। नमक ऐड कर लेंगे। नमक थोड़ा कम ही ऐड करेंगे क्योंकि हमने नमक पहले भी ऐड किया था जब हमने करेले को रब किया था नमक से, तो थोड़ा बहुत नमक रह जाता है, तो नमक थोड़ा सा कम ही ऐड करें। अब इसे कवर करके हम पका लेंगे टमाटर को सॉफ्ट होने तक। तो टमाटर देखिए हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसमें हमने जो फ्राई किए थे वो करेले ऐड कर लेंगे, मिक्स करेंगे और कवर करके हम इसे 2 से 3 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। उससे पहले हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा ड्राई मैंगो पाउडर यानी कि अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर आपके पास कच्ची अमिया हो तो वो आप कट करके भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने 1 चम्मच ड्राई मैंगो पाउडर ऐड कर लिया है। मिक्स कर लेते हैं इसे और इसे कवर करके 2 से 3 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे पका लेते हैं, जिससे हमारे करेले सॉफ्ट हो जाएंगे। तो ये हमारी करेले की सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है। 2 मिनट के लिए हमने इसे पका लिया है। अब इसको हम डिश आउट कर लेंगे।
तो ये देखिए हमारी करेले की सब्ज़ी बनके एकदम रेडी है। बहुत ही टेस्टी बनती है, आप इसे भी लंच बॉक्स में ले जा सकते हैं। 5वीं रेसिपी हमारी पनीर की सब्ज़ी, जिसे हम बनाएंगे क्विक और बहुत ही झटपट। तो सबसे पहले 2 बड़े चम्मच ऑयल गरम कर लिया है हमने कढ़ाई में। उसमें हमने 1 दालचीनी का टुकड़ा, 4 लौंग, 1 तेज़पत्ता वो ऐड कर लिया है। और उसके बाद 2 स्लाइस किए हुए प्याज ऐड कर लेंगे। और प्याज को भी हम थोड़ा सा भून लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। और उसके बाद हम इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट ऐड कर लेंगे। जिंजर गार्लिक का पेस्ट हमें अच्छी तरह से भूनना है, इसका कच्चापन निकालना है। तो इसको हम तकरीबन 2 मिनट के लिए भून लेंगे। तो ये हमारा जिंजर गार्लिक का पेस्ट भुन चुका है। अब बीच में हमने जगह बनाई है, अब इसमें हम पनीर ऐड करके पनीर को फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने लंबे लंबे स्लाइस में पनीर को कट कर लिया है और मैंने प्याज के साथ ही पनीर को फ्राई कर लिया है। तो इस तरह से प्याज के साथ आप पनीर को फ्राई करेंगे तो ये बहुत ही आसानी से फ्राई हो जाएगा। और उसके बाद हमने 2 टमाटर को ग्रेट करके कद्दूकस करके ऐड कर लिया है। आप चाहें तो टमाटर की प्यूरी ऐड कर सकते हैं। और उसके बाद मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में लाल मिर्च का पाउडर 1 छोटी चम्मच, 1 छोटी चम्मच धनिया पाउडर, 1 छोटी चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, नमक टेस्ट के हिसाब से, आधा छोटी चम्मच नमक ऐड किया है मैंने यहाँ पे। आप अपने टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड कर सकते हैं। और अब मसालों को अच्छी तरह से पकाना है। तो उसके लिए हम हल्के हाथ से इस सब्ज़ी को चलाते हुए मसालों को पका लेंगे। तकरीबन 2 से 3 मिनट के लिए इसको इस तरह से भूनना है। और उसके बाद हमारे मसाले रेडी हो जाएंगे अच्छी तरह से पक के। उसके बाद हम इसमें गरम मसाला पाउडर और छोटे छोटे क्यूब्स में काट के शिमला मिर्च ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने 1 शिमला मिर्च ली है और उसे मैंने क्यूब्स में काट के ऐड कर लिया है। थोड़ी देर इसको ढक के पकाएंगे जिससे शिमला मिर्च अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाए। शिमला मिर्च हमारी सॉफ्ट हो चुकी है। और अब इसमें हरा धनिया डालेंगे बारीक कटा हुआ, और हमारी सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है। तो अब इसे डिश आउट कर लेते हैं। तो ये सब्ज़ी भी आप झटपट बना सकते हैं, पनीर और शिमला मिर्च की सब्ज़ी है। और छठी सब्ज़ी हमारी है आलू और भिंडी की सब्ज़ी। आलू भिंडी फ्राई आप बनाने के लिए 1 छोटा चम्मच कढ़ाई में ऑयल गरम करें। अच्छी तरह से ऑयल गरम हो जाए तो उसमें हम आधा छोटी चम्मच जीरा ऐड करेंगे। उसके बाद इसमें बारीक चॉप लहसुन ऐड करेंगे। 3 से 4 कलियां लहसुन की मैंने बारीक चॉप करके ऐड कर ली हैं। लहसुन ब्राउन हो जाएगा तो उसमें हम 2 मीडियम साइज़ के प्याज बारीक चॉप करके ऐड कर लेंगे, स्लाइस में चॉप करके ऐड करेंगे। तो यहाँ पे पतले पतले स्लाइस में मैंने प्याज को काट के ऐड कर लिया है। और प्याज के ब्राउन होने के बाद हम इसमें आलू ऐड कर देंगे। 2 मीडियम साइज़ के आलू हमने यहाँ पे ऐड किए हैं। इसे ढक के हम 2 मिनट के लिए पका लेंगे जिससे आलू हमारे सॉफ्ट हो जाएं। तो ये देखिए आलू हमारे थोड़े से सॉफ्ट हो गए हैं, हल्की सी कसर है इसमें, तो हमें इतना ही इसे पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं। इसके बाद हम इसमें भिंडी ऐड करेंगे। भिंडी को अच्छी तरह से वॉश करके सुखा के और फिर आप इस तरह से स्लाइस में कट करके ऐड कर सकते हैं। भिंडी को हम इसी तरह से 2 से 3 मिनट के लिए पकाएंगे जिससे भिंडी अच्छी तरह से कुक हो जाए और लेस ना छोड़े। उसके बाद हम इसमें हल्दी पाउडर 1/4 टीस्पून, लाल मिर्च का पाउडर 1 टीस्पून, नमक टेस्ट के हिसाब से ऐड करेंगे और मिक्स करेंगे। मसाला मिक्स करने के बाद, मसाला ऐड करने के बाद हम इसे और 2 मिनट के लिए इसी तरह से खुले में चलाते हुए पकाएंगे। इसे कवर करके नहीं पकाना है अभी आपको। उसके बाद हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। 1 टमाटर रफली चॉप करके मैंने यहाँ पे ऐड किया है और इसे भी चलाते हुए 1 से 2 मिनट के लिए हमें पकाना है, कवर करके नहीं रखना है अभी। बस ये हमारे टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसे हम 2 मिनट के लिए कवर करके पका लेंगे जिससे हमारी भिंडी और सॉफ्ट हो जाए। तो भिंडी हमारी 2 मिनट के लिए पक चुकी है, अब बहुत सॉफ्ट हो गई है और ये हमारी आलू और भिंडी की सब्ज़ी बिल्कुल रेडी है। अब इसे डिश आउट कर लेंगे। ये देखिए आलू बिल्कुल सॉफ्ट हो चुके हैं। तो ये भिंडी को हमने डिश आउट कर लिया है। आप इस तरह से आप 6 दिन के लिए 6 सब्जियां सीजनेबल वेजिटेबल्स बना के अपने लंच बॉक्स में ले जा सकते हैं। तो आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें, और मेरे चैनल पे पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।